गाइस हम लोग इधर आए थे, रास्ता भटक गए। इधर देखिए ये समुद्र पानी और इधर भी समुद्र पानी। अब ये रास्ता जा रही है, पता नहीं हम लोग कहाँ जा रहे हैं। ये गूगल मैप के सहारे हम जा रहे हैं, आगे पता नहीं रास्ता हमको पानी में उतार दे, कोई भरोसा नहीं भैया। तो रात को एक तो डर लग रहा है भैया, हमको तैरना वैरना आता नहीं, इस बात का डर लग रहा है। इधर पानी, इधर भी पानी। देख रहे हो विनोद, हमको लखनऊ पहुँचना है। देख रहा है विनोद, ये रास्ता ही बवासी है। ये कैसा रास्ता बनवाया है, रास्ता बवासी बनवा दिया साला प्रधान, सब रुपया खा गया है इसकी माँ का।